गाइस तो फाइनली आज आप देख सकते हैं मेरे पास है ड्यूक 250। तो ये वही 17, 18 वाला मॉडल है। तो फाइनली इसका हम काम करने वाले हैं, क्या काम करने वाले हैं वो भी बताऊंगा मैं। आगे दिखा देना एक बार। इस गाड़ी में आ रही है इंजन नॉइस, तो कैसी नॉइस आ रही है वो मैं आपको सुना देता हूँ एक बार। तो आपने देखा इसके इंजन में से बहुत गंदी वाली नॉइस आ रही है, तो इसी पे काम करने वाले हैं आज हम। और क्या काम करने वाले हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो इसका जो भी इंजन का काम होता है आप सबको पता है, ऐसे हो नहीं पाता है, इसका इंजन निकालना पड़ता है। तो फाइनली मैं इसका टेबिट चेक करने वाला हूँ। अभी टेबिट सेट करेंगे और इसकी टाइमिंग चेन बदलेंगे। तो ये दो काम करेंगे और टाइमिंग चेन का एडजस्टर जो यहाँ लगा रहता है इसको भी देखेंगे। तो फटाफट इसका इंजन निकाल लेते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। फाइनली अभी थोड़ी बहुत फिटिंग मैंने इसकी खोल दी है और ये इतना ऑयल निकला है इसमें, और ऑयल भी बहुत ज़्यादा ख़राब निकला है, ये बिल्कुल काला हो रहा है। और ये ऑयल फिल्टर की हालत भी कुछ ऐसी निकली है ये। तो ये भी चौक हो रहा है, इसको भी बदलेंगे और इसका ऑयल भी बदलेंगे। और बाकी अभी और फिटिंग रह गई है, वो खोलते हैं। और कभी भी ऐसी नॉइस की कोई दिक्कत आती है तो सबसे पहले एडजस्टर बदल के देख लें। आप देख सकते हैं इसका पुराना एडजस्टर ये वाला था जो मेरे हाथ में है, जो गाड़ी में लगा था, और मैंने अभी दूसरा लगाया है। तो कभी भी कुछ होता है तो पहले एडजस्टर बदल के देख ले। मंगा मैंने एडजस्टर बदला, उसके बाद भी इसमें आवाज थी, तब हम इंजन का खोल रहे हैं। नहीं तो कई बार क्या होता है खाली एडजस्टर बदलोगे तब भी आवाज बंद हो जाती है। तो पहले इन चीजों को हमेशा चेक कर लें। इसका पुराना एडजस्टर ये रहा, तो मैंने एडजस्टर लगाया था, उसके बाद स्टार्ट करी, फिर भी गाड़ी में आवाज थी। मतलब 50% दे गई थी, पहले 100% थी। तो उसके वो टेबिटो की आवाज है। और टाइमिंग चेन इसकी ये कटी हुई है बहुत ज्यादा, मुझे यहाँ से दिख रही है ये। तो इसको भी बदलेंगे टाइमिंग चेन को। और उसके बाद में इसका एडजस्टर जो ये दूसरा लगाया है यही लगाएंगे, ये वाला हटा देंगे। और उसके बाद इसका टेबिट सेट करेंगे, फिर आपको दिखाएंगे लास्ट में। फटाफट इसका इंजन निकाल लेते हैं, जो फिटिंग रह गई है फिर दिखाते हैं। देख सकते हैं अभी मैंने इसका इंजन बाहर निकाल लिया है, ये रहा इंजन। तो अब इसका टेबिट कवर खोलेंगे, उसके बाद इसका टेबिट एक बार चेक करेंगे, टेबिटों में कितना गैप है, और आपको भी दिखाएंगे। और इससे पहले मैंने बता ही दिया इसकी टाइमिंग चेन बदलेंगे। और टाइमिंग चेन को चेक कैसे करते हैं वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा वीडियो में। तो बने रहें वीडियो में, सब दिखाता हूं मैं आपको फिर तेरा हूँ। तो इसको खोल लेते हैं अभी एडजस्टर को। और टाइमिंग चेन को चेक करने का सबसे पहला तरीका मैं आपको बताता हूँ। ये मेरे हाथ में दो एडजस्टर देख रहे होंगे, ये वो है जो मैंने इसमें लगाया, और ये पहले ये वाला इसमें पहले से लगा था गाड़ी के साथ। तो एडजस्टर जो मैं बदल रहा हूँ वो भी बताऊंगा इसी में, और टाइमिंग चेन कैसे चेक करते हैं वो भी बताऊंगा। तो जब आप देखो ये मैं एडजस्टर इसके अंदर डालता हूँ, यहाँ पे इसको डालता हूँ और पूरा अंदर करता हूँ जहाँ तक ये जाएगा। आप देखना एक बार इसको अंदर की तरफ डाल देता हूँ, डालना इसको एक बार अंदर एडजस्टर को। गाइस फाइनली आप देखो ये इसका पुराना एडजस्टर है जो इसमें लगा था। तो इसमें गैप देखो कितना आ रहा है। अब जो मेरे पास का एडजस्टर है वो वाला अटका के दिखाता हूँ एक बार खाली में ऐसे, फिर फंस गया ये। डालना एक बार आराम से, ये इसका गैप चेक करो आप, देखो इसमें कितना गैप आ रहा है। तो ये एडजस्टर बदलने का एक रीज़न ये भी है कि इसकी थोड़ी सी मुझे हाइट कम लग रही है, और इसलिए ये बदल रहा है। और टाइमिंग चेन ये देखो आप कितनी ढीली चेन है। एडजस्टर निकालने के बाद ढीली तो होती है पर इतनी ढीली नहीं होनी चाहिए जितनी इसकी ढीली है। ये देखो मैं आपको नई चेन डालते वक्त भी बिना एडजस्टर के चेक कराऊंगा, अभी एडजस्टर नहीं है। तो ये देखो पूरी 2 बार कैसी हो रही है चेन, इतनी ढीली चेन है इसकी। तो ये चेन भी बदलने वाले हैं। और टेबिट अभी खोल के चेक कर लेते हैं, उसके लिए अभी टेबिट कवर खोलना पड़ेगा। तो इसको खोल लेते हैं जल्दी से, खोलना एक बार, और इसका टेबिट चेक करते हैं, टेबिटों में कितना गैप है। कर देंगे राइट में। तो उससे पहले कर लेते हैं गाड़ी को टाइमिंग में एक बार। गाइस फाइनली इसका टेबिट सेट करेंगे और चेक करेंगे अभी टेबिट कैसे हैं। और उससे पहले इसको मैंने टाइमिंग में कर दिया है। तो ये रही एक टाइमिंग के गियर का निशान यहाँ, और दूसरी साइड
ये टी दोनों ऊपर होनी चाहिए, और ये वाली जो लाइन है इसमें, ये देख सकते हैं आप, ये लाइन है इसमें, ये बिल्कुल सीधी सीधी होना चाहिए, ऐसे होनी चाहिए। तो कभी भी टैबिट का काम करें तो गाड़ी को टाइमिंग में करने के बाद ही टैबिट चेक करें और टैबिट मिलाएं। तो अभी पहले चेक कर लेते हैं एक बार कितना गैप है इनमें। गैप ज़्यादा होगा तो फिर कम करेंगे। और चैन की हालत तो आप देख ही सकते हैं, ये देखो चैन, ये ऐसे ही हाथ से ऊपर आ जा रही है इसकी चैन, ये इतनी ढीली है, ऐसे ही निकल जा रही है चैन इसकी। तो ये चैन तो बदलनी है, और टैबिट भी सेट करेंगे। तो फटाफट सेट कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। बस फाइनली अभी टैबिट मैंने इसके चेक कर लिए हैं, ये फिलर गेज की मदद से चेक करते हैं इसको। तो इससे चेक कर लिया, कितना गैप है वो भी बता देता हूँ, और इसको चेक कैसे करते हैं और कॉपी में कैसे लिखते हैं वो भी बता देता हूँ। खोल तो जैसे ये टाइमिंग चेन वाला हिस्सा है, तो इसमें डबल दो रोकर दोनों साइड होते हैं, 2 इनटेक के 2 एग्जॉस्ट के। तो इसको आप 1 गिन सकते हैं, इसको 2, और इसको फिर एग्जॉस्ट वाली को जिस तरफ टाइमिंग चेन है, इसको 1 इसको 2। तो मैंने ऐसे ही कॉपी में लिखा है, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे। तो IN1 करके लिखा है, IN2 करके लिखा है, और EX1 करके और EX2 करके। तो ऐसे ही आप एक कॉपी में लिख लो। तो अभी मैंने इसमें नापा कि कितना गैप है। तो आप देख सकते हैं जैसे इसमें इनटेक वाले में 13 का जा रहा है, और इनटेक 1 में, तो इनटेक 2 में 15 नंबर जा रहा है, और एग्जॉस्ट 1 में 15 नंबर, और एग्जॉस्ट 2 में 15 नंबर। तो हम इन दोनों को 13 करेंगे, एग्जॉस्ट के दोनों को 13 करेंगे, और इन दोनों को 8 करेंगे। जो ये 15 और 13 है, इन दोनों को 8 करेंगे। तो मैं आपको अभी समझा देता हूँ। तो ये देख लो आप, जैसे मैंने कहा आपसे, इनटेक 1 इनटेक 2, तो इसमें भी 8 करेंगे, इसमें भी 8 करेंगे, इसमें 13 करेंगे, और इसमें भी 13 करेंगे। तो इतना करेंगे, और उसके बाद लास्ट में मिलते हैं गाड़ी पे, फिर दिखाते हैं आपको। पहले भी मैंने साउंड सुनाई है आपको, लास्ट में भी सुनाऊंगा, तो आप बताना कितना फर्क आया। टैबिट मिलाने के लिए हमें चाहिए होती है इस टाइप की सिमें। ये आप देख सकते हैं कितनी सारी सिमें मेरे पास रखी हैं ये। तो इसमें भी 2 साइज आते हैं, ये मेरे हाथ में है, एक छोटा साइज एक बड़ा साइज। तो जो बड़ा साइज आता है वो आपका 250 और 390 में आएगा, और जो छोटा वाला साइज आता है वो आपका 125 और 200 में आएगा। तो ये छोटा वाला साइज 125 और 200 में आता है, और ये वाला 250 और 390 में आता है। तो इन चीज़ों को डालते वक्त ध्यान रखें। तो फाइनली अभी चेक करने के बाद पता लगा, इसका रोकर भी कटा है यहाँ से ये, और ये कैम भी कटी है। ये देखो आप, कैम में भी बहुत सारे निशान आ रहे हैं, यहाँ काफ़ी लाइन बन गई है। तो ये कैम भी बदलनी पड़ेगी मुझे इसकी, और रोकर भी बदलना पड़ेगा। तो ये डालते हैं, उसके बाद इसका टैबिट मिलाते हैं, फिर लास्ट में देखते हैं कैसी साउंड आती है इसमें। फाइनली ये रही इसकी पुरानी चेन, ये पुरानी कैम जो कटी थी मैं दिखा रहा था, और ये रहा पुराना रोकर। और मैं यहाँ भी दिखा देता हूँ आपको, यहाँ भी दिखा देता हूँ। ये वाली कैम हमने इंटेक साइड की कैम कटी थी इसकी, ये बदली है, और एक ये रोकर बदला है इसका। इंटेक साइड का ये वाला रोकर कटा था, तो ये बदला है, और ये चेन कैम बदली है, और दूसरी चीज़ इसकी टाइमिंग चेन बदली है, ये नई लगी है। पुरानी वाली मेरे हाथ में, पुराना रोकर भी मेरे हाथ में, ये इतना कट चुका था, और ये कैम भी मेरे हाथ में पुरानी वाली। और ये चेन की MRP भी दिखा देता हूँ, आप देख लो। चेन की MRP 890 रुपये है, पुराने रेट की MRP की पड़ी है। तो फाइनली आप ये सारी चीज़ें बदलते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। 38 रुपये, सॉरी। तो 38 रुपये MRP की सिमें होती हैं, उसमें ऐसे नंबर लिखे रहते हैं कि 212 की सिम। तो ऐसे ही ये इसको आपको 1 ईयर से नाप के, अगर आपके पास पुरानी सिमें भी पड़ी हैं इस टाइप की, तो 1 ईयर से नाप के आप साइज़ जो आपको चाहिए वो साइज़ डाल के कर सकते हैं। फाइनली अभी इंजन की सारी फिटिंग मैंने कर लिया। अब एक बार स्टार्ट करके इसकी आवाज़ सुन लेते हैं गाड़ी की, कैसी आवाज़ आ रही है। तो चाबी ऑन कर लेते हैं एक बार, और देखते हैं आवाज़। तो आप आवाज़ सुनो इसकी एक बार। इसको साइलेंसर को बंद कर देता हूँ मैं हाथ से, देखो। तो आपने आवाज़ सुनी, गाड़ी बिल्कुल साइलेंट हो गई है, इसमें कोई भी आवाज़ नहीं है। और मैंने क्या क्या आइटम बदले वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ अभी। तो मैंने एक इसमें इंजन ऑयल बदला, इसका ऑयल फिल्टर बदला, और एक मैंने इसका ये एडजस्टर बदला, और एक ये रोकर बदला मैंने इसका, जो यहाँ से कट चुका था ये, और एक टाइमिंग चेन बदली, और एक इसकी कैम बदली जो यहाँ से ये कट चुकी थी।
तो ये इतने सारे आइटम मैंने बदले और इसकी आवाज़ बिल्कुल ओके हो गई है। तो अगर आपकी गाड़ी में भी ऐसी कोई इंजन में नॉइस आ रही है तो आप मुझे लाके चेक करा सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।